और ऊपर बाबा के सर पर महाराज जी देखो इधर सब देखो। बाजू में कूले में किसी भी घटिया बात का सबका एकदम प्योर इलाज। एकदम जड़ से खिंच रही है, थोड़ा चिंता मत करिए। इधर देखिए प्लीज। वही जान दे, बहुत बढ़िया एकदम भीतर जाए तो वही तो ठीक है रे। बाहर से क्या मजा आई गई। अरे डॉक्टर साहब है, गाना बहुत बढ़िया। महाराज जी बाबा बताओ, एक पर ठीक कर दिया, एक को तो होने दे, एक हो गया ठीक। हाँ एक हो गया तो दूसरा भी करते हैं, ये कर दो एकदम कर दो, आते ही कर दो। महात्माओं की सबसे ज्यादा यही समस्या है हरिद्वार में। हाँ वही कराओ जाओ बाबा, चलो ठीक है। आवाज आओ, मेरे को हो गया है।